तो है ही नहीं, कहाँ है? ये तो रखा है सामने, क्या दिख रहा है? दूर है, कितना है? दूर है, पानी अब आएगा। अब क्या बोले थे पहले, क्या थे? हैवी ड्राइवर। हैवी ड्राइवर। तो ठीक है, पर है कितना पानी? लेफ्ट तो जा ही नहीं सकते, पानी भरा है। लेफ्ट तो पूरा ही भरा हुआ है। कमांडो लेफ्ट या राइट, जल्दी बताओ, किधर घर बढ़ता है? लेफ्ट जाना था वैसे तो। लेफ्ट लेफ्ट लेना तो ले लो। ले लो। जाना तो राइट है वैसे। व्हाट? घर राइट साइड है ना, तो फिर क्यों नहीं लिया? यहाँ मिठाई की दुकान है। हाँ ना, चलो कच्चू वीडियो में आएगा। म्यूट करके जाना, हमारी पर्सनल बातें भी चली जाएंगी। आगे फायदा नहीं है। यहाँ से लोग जा रहे हैं लेफ्ट को। हाँ कोई फायदा नहीं है, छोड़। आगे वाली मिठाई की दुकान पर देख लेंगे। बंद कर देना।